वृत्ति प्रभाकर वृत्ति प्रभाकर ग्रंथ में पेज नंबर तीन सौ बत्तीस और तीन सौ बत्तीस पेज के ऊपर बहत्तर नंबर का शीर्षक है तो देखिए मीवांसक और सिद्धांत सम्मत स्वतः प्रामाण्यवाद में दोष ठीक है तो सक मतलब पूर्व पूर्वस सिद्धांत मतलब वेदांत मत दोनों के लिए सम्मत है स्वतः प्रामाण्यवाद और उस पर दोष दे रहे हैं अन्य शास्त्रकार तो क्या दोष देते हैं उसका उल्लेख इस शीर्षक में होने वाला है ठीक है देखिए मीमांसक मत में और सिद्धांत मत में स्वतः प्रामाण्य ग्रह का अंगीकार है इनकी अंगीकार स्वीकार है किसका स्वतः प्रामाण्य ग्रह प्रामाण्य का ज्ञान स्वतः हो जाता है परत नहीं स्वतः प्रामाण्य प्रामाण्य ग्रह का अंगीकार है न्याय न्याय मत में परत प्रामाण्य ग्रह का अंगीकार है न्यायिकों के मत में तो प्रामाण्य की उत्पत्ति भी परतः और प्रामाण्य का ग्रह भी परत न्यायिक मत में परत प्रामाण्य ग्रह का अंगीकार है और स्वतः प्रामाण्य ग्रह में यह दोष कया है न्यायिकों ने वेदांत मत पर स्वतः प्रामाण्यवादियों के मत पर दोष दिया है उन्होंने क्या दोष दिया है वो दे रहे जहाँ एक पदार्थ का अनेक बार ज्ञान हो के प्रवृत्ति हुई होवे कहा तो ज्ञान के परमात्म में कहू तो संदेह होवे नहीं जैसे उदाहरण एक पदार्थ लीजिए कोई घट आदि है कि नहीं तो अनेक बार ये घट ऐसा ज्ञान होकर उसके उसको लेने के लिए प्रवृत्ति भी हो चुकी है और सभी प्रवृत्ति सफल हुई है ऐसी जगह पर तो परमात्म इस ज्ञान में है या नहीं ऐसा संदेह होता नहीं है जहाँ एक पदार्थ का घटादी पदार्थ का अनेक बार पुनः पुनः ज्ञान हो, हो जाता है होकर प्रवृत्ति हुई होवे है कि नहीं तो ज्ञान के, के प्रमात्व को ज्ञान के प्रमात्व में ये ज्ञान प्रमा है या नहीं इसमें प्रमात है या नहीं इस प्रकार का कऊ संदेह होहे थे अनेक बार सफल प्रवृत्ति हो के प्रमात्व निश्चय हो ही जावे क्योंकि बहुत बार क्या हो चुकी है सफल प्रवृत्ति हुई है और सफल प्रवृत्ति हुई है तो, तो उसके कारण यह ज्ञान प्रमा है ऐसा निश्चय पीछे हो चुका है बार बार प्रवृत्ति सफल देखकर इस प्रवृत्ति का कारण यह ज्ञान प्रमा है ऐसा निश्चय हो चुका है अनेक बार सफल प्रवृत्ति होमत्म निश्चय हो ही जा रहे हैं सो परमात्म निश्चय परमात्म संशय का विरोधी है जहाँ निश्चयात्मक ज्ञान रहता है वह संशयात्मक ज्ञान रहता नहीं जैसे ज्ञान होगा हम ये पक्का ज्ञान है निश्चयात्मक है तो घट है या नहीं संशय होगा क्या नहीं संशय का बाधक है कौन निश्चयात्मक ज्ञान ज्ञान का निश्चय सो परमात्म निश्चय परमात्म संशय का विरोधी है परंतु ज्या पदार्थ का अपूर्व ज्ञान हो ए, <laughs> जिस पदार्थ का ज्ञान हो रहा है कैसा अपूर्व अपूर्व मतलब पहली बार जिसके पहले उसका ज्ञान हुआ नहीं है नया ज्ञान हो रहा है जा पदार्थ का पूर्व ज्ञान होवे ताकि ज्ञान में परमात्म का संदेह होवे सो नहीं हुआ चाहिए कब यदि तुम्हारे यहां नहीं बोल रहा है वेदांतियों को कि तुम लोग स्वतः प्रामाण्यवादी है स्वतः प्रामाण्यवादी मतलब ज्ञान में जो परमात्म धर्म है उसका ग्रहण करने के लिए अन्य सामग्री की जरूरत नहीं है ज्ञान की सामग्री से उस परमात्म का ग्रह हो जाता है तो कोई भी ज्ञान जब होता है तब तो, वो ज्ञान पुराना है तो उसमें संध्या नहीं होगा किंतु तो नया जब ज्ञान रहता है तो उसमें प्रमात्व का संदेह नहीं होना चाहिए क्योंकि जिस सामग्री से ज्ञान हुआ है उसी सामग्री से तुम मानते हो क्या परमात्म क्योंकि तुम स्वतः प्रामाण्यवादी हो हाँ। ताकि ज्ञान में परमात्मा का संदेह हो सो नहीं होया चाहिए लग गया कहे थे अद्वैत मत में और प्रभाकर के मत में तो ज्ञान स्व प्रकाश है वेदांत मत में भी और प्रभाकर मतलब के आचार्य उनके मत में भी ज्ञान कैसा है स्वप्रकाश है याते ज्ञान कभी भी अवृहित हो भी नहीं ज्ञान कभी भी ऐसा नहीं होता है क्या ज्ञान तो हो गया लेकिन उसका ग्रह मुझे नहीं हुआ है ऐसा होता है कभी ऐसा होता नहीं है। हमेशा जब भी ज्ञान होगा तो वह स्वयं प्रकाश होने के कारण गृहित ही है ज्ञान है ज्ञान <sad> कभी भी अग्रहित अवृहित कार्य होता है अज्ञात अज्ञात उत्पत्ति नहीं है ज्ञान की जब भी उत्पन्न होता है तो ज्ञात उत्पन्न होता है ज्ञान होता होते हुए उत्पन्न होता है कौन ज्ञान है अयम घटे मुझे ज्ञान हो गया है लेकिन मुझे वो अभी अज्ञात है ऐसा होता है क्या नहीं या तो ज्ञान कभी भी अग्रहित होवे नहीं गृहित ही होवे गए गृहित मतलब ज्ञान ज्ञातई होवे याते प्रमात्व भी साथ ही गृहीत होवे जब ज्ञान हमेशा ही है तो उसके साथ-साथ प्रमात्व भी क्या होगा उत्पन्न होगा प्रमात्व का ग्रह होगा ज्ञान होगा याते प्रमात्व भी हो साथ ही गृहीत होवे साथ-साथ ही गृहीत होवे होवे तो निर्नित पदार्थ का संदेह होवे नहि लगे ना तब क्या निर्णित पदार्थ निर्णित है तो उसके बारे में क्या नहीं होना चाहिए फिर संदेह नहीं होना चाहिए किंतु जब भी कभी, कभी किसी नया पदार्थ का ज्ञान होता है कभी तो उसके बारे में क्या होता है संशय होता है वो नहीं होना चाहिए तो निर्णित पदार्थ का संदेह होवे नहीं या तो परमात्मा का संदेह संभव नहीं परमात्मा का संदेह नहीं होना चाहिए किनके के यहाँ स्वतः प्रामाण्यवादी के यहाँ ऐसा कौन कह रहा है नहीं आई या तो का संदेह संभव नहीं सिद्धांत पक्ष में तो प्रकाश रूप ज्ञान है वेदांत मत में ज्ञान कैसा है प्रकाश रूप है ज्ञान स्वरूप है वो ज्ञात है प्रकाश पदार्थ का ज्ञान पदार्थ से भेद नहीं प्रकाश और ज्ञान ये दो तो अलग अलग चीज नहीं है ज्ञान मतलब कैसा हमेशा प्रकाश रूप है ज्ञान स्वरूप ज्ञान ही हो तो उसके बारे में फिर कभी भी संदेह नहीं होना चाहिए ज्ञान पदार्थ से भेद नहीं है भेद नहीं है लग गया ना ये दोष दिया अन्य ग्रंथकारों ने स्वतः प्रामाण्यवादी के मत में हो गया उसका निराकरण आगे करेंगे उसके पहले और अन्य कुछ लोगों का मत है वो दिखा रहे हैं शीर्षक नंबर तिरहत्तर प्रभाकर के मत में सारे ज्ञान थे त्रिपुटिका प्रकाश प्रभाकर के मत में जो भी ज्ञान है वो ज्ञान क्या करता है त्रिपुटिका प्रकाशन करता है निकों ने क्या कहा था पीछे कि कोई भी ज्ञान उत्पन्न होता है अयम घट वो केवल घट को ही प्रकाशित करता है उस ज्ञान का आश्रय आत्मा उसको प्रकाशित नहीं करता है और स्वयं भी प्रकाशित नहीं है ऐसा कहा था बराबर किंतु इन प्रभाकर के मत में ऐसा नहीं कोई भी ज्ञान रहता है तो स्वयं ज्ञान वो भी स्वयं प्रकाशित है उसका विषय और उसका आश्रय तीनों का भी प्रकाशन वो ज्ञान कर देता है त्रिपुटी का प्रकाशन करने वाला ज्ञान है ऐसा मानते प्रभाकर उन्हीं का मत दे रहे और प्रभाकर के मत में ज्ञान के विषय में प्रकाश हो गए कैसा प्रभाकर के मत में ज्ञान के विषय का प्रकाश हो भी प्रकाशन प्रकाश हो गया है आगे विषय प्रकाश का हेतु ज्ञान है और विषय का प्रकाश व विषय शब्द लिखिए प्रकाश का हेतु है ना तो विषय प्रकाश का हेतु ज्ञान है उदाहरण दे रहे जैसे घट का ज्ञान होवे तब घट ज्ञानते घट का प्रकाश होवे अयम घट ये ज्ञान हो गया उस ज्ञान से घट का भी प्रकाश होता है अयम घट ये भी प्रकाशित है और उस ज्ञान का आश्रय आत्मा उसका भी क्या होता है प्रकाश, प्रकाश। जैसे घट का ज्ञान होवे तब घट ज्ञानते घट का प्रकाश होवे तैसे घट ज्ञान अपने स्वरूप का प्रकाश करे घट ज्ञान अपने स्वरूप का भी क्या कर देता है प्रकाश करे और अपना आश्रय उस ज्ञान का जो आश्रय कौन आत्मा अपना आश्रय जो आत्मा ताका प्रकाश करे लग गया सारे ज्ञान त्रिपुटी त्रिपुटी को विषय करे प्रकाश है सभी ज्ञान किसको प्रकाशित करते हैं त्रिपुटी ज्ञाता ज्ञान ज्ञेय का समुदाय त्रिपुटी कहिए त्रिपुटी मतलब कौन तीन तीनों का समुदाय को त्रिपुटी कहते हैं वो तीन कौन ज्ञाता ज्ञान ज्ञाता मतलब जानने वाला ज्ञान जिससे विषय को जाना जाता है और जो जाना जाता है वो हुआ कौन जैसे आयम ये ज्ञान हुआ तीन कौन कौन हो गए घट विषय हुआ, आयम हुआ न्यान, और उस न्यान को न्यान का आश्रय कौन आत्मा वो हुआ ज्ञाता ज्ञाता ज्ञान ज्ञेय का समुदाय त्रिपुटी लग गया इस रीति से प्रवाह करके मत में अपने स्वरूप को भी ज्ञान विषय करें लग गया इस प्रकार प्रवाह के मत में क्या ज्ञान कैसा है अपने स्वरूप को भी प्रकाशित करता है इस से इस प्रवाह मत में आपने को भी ज्ञान विषय और अपने प्रमात्व को विषय करें और अपने में उस ज्ञान में जो प्रमात्व धर्म उसको भी विषय करता है कौन वह क्योंकि स्वतः भी लग गया चलिए अब आगे मुरारी मिश्र का मत चौराहत्तर नंबर शीर्षक मुरारी मिश्र नाम के कोई आचार्य हो चुके हैं उनका मत दे रहे हैं और मुरारी मिश्र के मत में ज्ञान का प्रकाश अनुव्यवसाय हो गया है, नहीं है की तरह ज्ञान स्वयं प्रकाशित नहीं है उसका प्रकाशन करने के लिए क्या चाहिए अनुव्यवसाय ज्ञान का प्रकाश अनुव्यवसाय हो गया है और इस ज्ञान का प्रकाशक आगे क्या है अनुमिति है ना अनुमिति की जगह चाहिए अनुव्यवसाय अनुव्यवसाय प्रकाशक अनुव्यवसाय प्रमात्व का प्रकाश माना है अनुव्यवसाय अनुव्यवसाय से ज्ञान का प्रकाशन होता है ना उस ज्ञान में जो तो तो प्रमात्व उसका भी प्रकाशन किससे होता है अनुव्यवसाय से ऐसा उनका कहना और इस ज्ञान का प्रकाशक तो अनुव्यवसाय ही परमात्मा का प्रकाश माने है प्रकाशक माने है ऐसा चीज कह चाहिए प्रकाशक माने है याते ते से उत्तर परमात्म का संदेह नहीं हुआ चाहिए फिर अन्य ग्रंथकार बोलते हैं मुरारी मिश्र का ऐसा ही मत है तो अनुव्यवसाय के बाद में होने वाली उत्तर जो तो परमात्म का संदेह होता है वो नहीं होना चाहिए क्योंकि अनुव्यवसाय हुआ तो परमात्म का निश्चय हुआ जब निश्चय हुआ तो संदेह नहीं, नहीं।, नहीं होना चाहिए अनुव्यवसाय की बात वो क्यों होता है फिर ऐसा आक्षेप यहाँ के अनुव्यवसाय थे उत्तर परमात्मा का संदेह नहीं हुआ हो गया इतना आगे चलिए भट्ट का मत भट्ट मतलब कुमारी भट्ट पूर्ण मावसा के आचार्य तैसे भट्ट का यह सिद्धांत है क्या घटाधिकन के ज्ञान का ज्ञान प्रत्यक्ष रूप हो वे नहीं घटाधिकन का जो ज्ञान अयम घट ज्ञान मतलब अनुव्यवसाय ज्ञान का घटाधिकन के ज्ञान का ज्ञान प्रत्यक्ष रूप होवे नहीं काहे थे क्यों ज्ञान गुण प्रत्यक्ष योग्य नहीं सीधी कह दिया बाप ज्ञान गुण जैसे आत्मा गु के अनेक गुण है कि नहीं ज्ञान भी एक क्या है गुण अन्य लोगों के या वेदांत में नहीं वेदांत मत में ज्ञान आत्मा का स्वरूप है ठीक है किंतु ज्ञान गुण क्या नहीं जैसे धर्म अधर्म प्रत्यक्ष योग्य नहीं उस प्रकार ज्ञान गुण भी प्रत्यक्ष योग्य नहीं कहा थे ज्ञान गुण प्रत्यक्ष योग्य नहीं या तो ज्ञान का ज्ञान अनुमिति रूप है ज्ञान का ज्ञान कैसा है अनुमिति रूप है अनुमिति से उसका ज्ञान होता है ज्ञान का ज्ञान अनुमिति रूप हो गया है मानस प्रत्यक्ष रूप नहीं जैसे कि को ने अनुव्यवसाय को मानस प्रत्यक्ष माना था वैसा नहीं मानस प्रत्यक्ष रूप नहीं लग गया स्व अनुमिति ज्ञान इस रीति से हो गया है वानुमिति ज्ञान कैसा हो जाता है फिर उसको बता रहे हैं स्व अनुमिति ज्ञान इस रीति से हो गया है क्या इंद्रिय विषय के संयोगते प्रत्यक्ष ज्ञान हो गए पहले इंद्रिय चक्षु विषय घट बराबर उनका हुआ क्या संयोग संयोग, संयोग होने के बाद ज्ञान उत्पन्न हुआ आयाम, घटा इंद्रिय विषय के संयोग से प्रत्यक्ष ज्ञान होवे अथवा अनुमिति ज्ञान होवे क्यों वन्य आदि का क्या होता है अनुमिति ज्ञान होता है अनुमिति ज्ञान होवे सकल ज्ञानते घटाधिक विषय में ज्ञातता नाम धर्म उपजे अनुमिति बताने अनुमान बताना है ना उनको तो पार्श्वभूमि बता रहे तो कोई भी जब ज्ञान उत्पन्न होता है धर्म उत्पन्न होता है जिसका नाम है ज्ञातता क्या है जैसे उदाहरण सामने घट है ज्ञान हुआ अयम घट ये ज्ञान उत्पन्न हुआ घट का और चक्षु का संयोग हुआ संयोग होने के बाद अयम घट यह ज्ञान उत्पन्न हुआ और अयम घट यह ज्ञान उत्पन्न होने के बाद उस घट में एक धर्म उत्पन्न होता है ज्ञात ज्ञातता ज्ञात घट और हर लोग बोलते कि नहीं घट वस्तु का ज्ञान होने के बाद लोग क्या कहते मैंने जान लिया मतलब ज्ञात हो गया अर्थात उसमें क्या आ गया ज्ञात बात समझ में आ रही है अनुमिति ज्ञान हो गए सकल ज्ञान ते सभी ज्ञान उसके बाद घटाधिक विषय में उस उस विषय में ज्ञातता नाम धर्म उपज लग गया इसी वास्ते ज्ञान हुआ पाछे ज्ञान होने के बाद में घट ऐसा व्यवहार हो गया क्या व्यवहार होता है घट पहले जानने के पहले होता है क्या नहीं जानने के बाद ही लोग कहते क्या घटो मैंने घट जान लिया ज्ञातो घट ऐसा व्यवहार हो गया आगे ज्ञान से प्रथम ज्ञान उत्पन्न होने के पहले ज्ञातो घट ऐसा व्यवहार होता नहीं ज्ञान से प्रथम जो घट इंद्रिय का संयोग होवे घटकार इंद्रिय का चक्षु का क्या हुआ संयोग होवे तासे मतलब ज्ञान ज्ञान से प्रथम मतलब होने के पहले घट और इंद्रिय का क्या होता है संयोग उसके बाद होता है ज्ञान उसके बाद ज्ञात घट ऐसा ज्ञान से प्रथम जो घट इंद्रिय घट इंद्रिय का संयोग हो तासे उसके बाद अयम घट ऐसा प्रत्यक्ष हो सो प्रत्यक्ष ज्ञान समवाय संबंध से ज्ञाता में रहे अब जो अयम घट है प्रत्यक्ष ज्ञान उत्पन्न हुआ ना वो ज्ञान कहा रहता है समवाय संबंध से आ, आत्मा में अर्थात ज्ञाता में ज्ञाता कौन तो है आत्मा समवाय संबंध से ज्ञान कहा रहेगा ज्ञाता में आत्मा में वही ज्ञान घट में भी रहता है किंतु संबंध बदल गया विषयता संबंध बराबर रह है किस संबंध से विषयता से सो प्रत्यक्ष ज्ञान समवाय संबंध से ज्ञाता में रहे विषयता संबंध से घट में रहे लग गया जहाँ विषयता संबंध से ज्ञान हो गए तहा समवाय संबंध से ज्ञातता उपजे अयम घट यो ज्ञान विषयता संबंध से कहा रहता है घट में उस घट में समवाय संबंध से एक धर्म उत्पन्न होता है जिसका नाम है ज्ञातता ठीक जहाँ विषयता संबंध से ज्ञान होवे ता समय संबंध से ज्ञातता उपजे इस रीति से घट के ज्ञान ते घट के ज्ञान ते घट ज्ञान होने के बाद घट में ज्ञातता उपजे क्या उत्पन्न होती है किस ज्ञातता का उपादान कारण घट है क्योंकि ज्ञातता का आ रही है घट में तो उपादान कारण कौन हुआ घट का उपादान कारण घट है निमित्त कारण ज्ञान है ज्ञात उत्पन्न होने के लिए निमित्त कारण ज्ञान उपादान कारण घटा विषय जो भी होगा विषय असमवाय कारण परिभाषा भट्ट के मत में है नहीं कारणों के तीन प्रकार नहीं है, है। समवाय कारण असमवाय कारण निमित्त कारण बराबर कुमार भट्ट और वेदांत मत में असमवाय कारण नाम का कोई कारण नहीं दो ही कारण है मतलब कारण के दो ही प्रकार है एक समवाय कारण और एक होता है निमित्त कारण समय कारण से भिन्न जो भी कारण वो सब निमित्त कारण असमवाय कारण परिभाषा बट्ट के मत में है नहीं उपादान कारण से भिन्न को निमित्त कारण ही कहे है कि नहीं समवाय कारण मतलब उपादान कारण उससे भिन्न जो भी कारण वो सब निमित्त कारण उपादान कारण से भिन्न को निमित्त कारण ही कहे इस रीति से ज्ञानजन्य ज्ञातता धर्म घट में हो गया बराबर ज्ञान से उत्पन्न होने वाला कौन ज्ञातता धर्म कार्यता है घट में ज्ञान ज्ञन्य ज्ञातता धर्म घट में हो गए लगे इतना प्रथम तो अयम घट इस श्रृंति से घट का प्रकाशक प्रत्यक्ष हुआ सबसे पहले घट इंद्रिय का संबंध होने के बाद उस घट में घट के बारे में ज्ञान उत्पन्न हुआ कौन सा अयम प्रथम तो अयम घट इस रीति से घट का प्रकाश घट को प्रकाशन करने वाला प्रत्यक्ष हुआ लग गया ता प्रत्यक्ष से घट में न्याय न्यातता धर्म उत्पन्न हुआ ज्ञातता धर्म उपजा तब तो इंद्रिय संयोगते प्रत्यक्ष हो गए पहले तो इंद्रिय संबंध होकर अयम घट ज्ञान उत्पन्न हुआ अयम घट ज्ञान उत्पन्न होने के बाद उस घट में न्यातता नाम का धर्म उत्पन्न हुआ है कि नहीं और न्यातता धर्म उपजा है कि नहीं? कब? घट में ज्ञातता धर्म उपजा तब इंद्रिय संयोग थे पुनः इंद्रिय का संयोग तो घट के साथ उस इंद्रिय संयोग थे तीसरी घट का दोबारा ज्ञान ज्ञातो घट पहला ज्ञान अयम घट उस द्वारा ज्ञान घटा तो ठीक है ना न्यातो इस प्रत्यक्ष हो गए इस प्रत्यक्ष हो गए ज्ञातता होती है बाह्य घट आदि पदार्थों में इस्ञान जन्य ज्ञातता बाह्य इंद्रिय से बाह्य इंद्रिय इंद्रिय कौन चक्षुरादि इंद्रिय दो प्रकार के इंद्रिय अंतर इंद्रिय मन अंतर इंद्रिय घटादि सॉरी चक्षरादि बाह्य इंद्रिय मन अंतर इंद्रिय चक्षरादिंद्रिय मन को छोड़कर बाकी जितने इंद्रिय वो सब बाह्य इंद्रिय ज्ञान जन्य ज्ञाता का बाह्य इंद्रिय से प्रत्यक्ष हो गए हैं बराबर और बाह्य पदार्थ के ज्ञान का बाह्य पदार्थ घट उसका ज्ञान अयम गट बाह्य पदार्थ के ज्ञान का बाह्य इंद्रिय से तो किसी के मत में प्रत्यक्ष होवे नहीं लग गया ध्यान दीजिए बाह्य पदार्थ कौन गठना देख ऊपर के मिल गया इस रीति से ज्ञान जन्य ज्ञानता का जन्य कौन है का बाह्य इंद्रिय से प्रत्यक्ष हो गया बाह्य इंद्रिय कौन चक्षु जान लिया हो गए और बाह्य पदार्थ के ज्ञान का बाह्य इंद्रिय से तो किसी के मत में प्रत्यक्ष होवे नहीं, नहीं। क्योंकि भट्ट का सिद्धांत क्या है ज्ञान का प्रत्यक्ष होता नहीं है तो बाह्य इंद्रिय से ज्ञान उत्पन्न हो रहा है हम थोड़ी कह रहे हैं कि बाह्य चक्षु से ध्यान उत्पन्न नहीं हो रहा है चक्षु का और घट का संबंध हुआ तो ध्यान उत्पन्न हुआ किंतु ज्ञान का प्रत्यक्ष बाह्य इंद्रिय से नहीं है घट का प्रत्यक्ष बाह्य इंद्रिय से है बात समझ में आई घट का प्रत्यक्ष तो बाह्य बाह किंतु बाह्य इंद्रिय से जो घट का ध्यान उत्पन्न हुआ वह उस ज्ञान का प्रत्यक्ष बाह्य इंद्रिय से नहीं अंतर इंद्रिय से है वो भी किसके मत ने निक के मत में मानसिक प्रत्यक्ष है उस ज्ञान का और इनके आ तो ज्ञान का प्रत्यक्ष है ही नहीं है चलिए और बाह्य पदार्थ के ज्ञान का बाह्य इंद्रिय से तो किसी के मत में प्रत्यक्ष हो गए न्यायाधिकरण के मत में ज्ञान का मानस प्रत्यक्ष हो गया है। जो ज्ञान उत्पन्न मानस प्रत्यक्ष मानस प्रत्यक्ष बाह्य इंद्रिय थोड़ी प्रत्यक्ष माना है ऐसा कोई भी मत नहीं है कि बाह्य इंद्रिय से ज्ञान का प्रत्यक्ष हुआ है कि नहीं ऐसा कोई मत नहीं एक भी कहा मानते ज्ञान का, का प्रत्यक्ष मानते किंतु किससे मन से न कि बाह्य इंद्रिय से लग गए पंक्ति देखिए बाह्य पदार्थ के ज्ञान का बाह्य ज्ञान का ज्ञान का महत्व की बात है ज्ञान का बाह्य इंद्रिय से बाह्य इंद्रिय से भी महत्व का है मन से भले हो ज्ञान का प्रत्यक्ष बाह्य इंद्रिय से नहीं बाह्य इंद्रिय से तो किसी के मत में प्रत्यक्ष हो गए प्रत्यक्ष है जो कि अंतर इंद्रिय है भट्ट के मत में घटाधिकन के ज्ञान का मानस प्रत्यक्ष भी हो गया नहीं एक बात तो दोनों की जगह समान है दोनों जगह सभी शास्त्रकार क्या बाह्य इंद्रिय से किसी भी ज्ञान का प्रत्यक्ष होता नहीं ये तो समान है किंतु मानस इंद्रिय से ज्ञान का प्रत्यक्ष होता है नहीं और ज्ञान का प्रत्यक्ष मन से भी नहीं होता है कुमारी भट्ट बात लग रही है भट्ट के मत में घटाधिकन के ज्ञान का घटाधिकन का जोर ज्ञान उनका मानस प्रत्यक्ष भी हो गया नहीं लग गया परंतु का अनुमान जन्य अनुमिति ज्ञान हो गए परंतु घटाधि ज्ञान का का नहीं का जो ज्ञान उसका क्या होता है अनुमान तुक प्रमाण से ज्ञान होता है इंद्रिय से नहीं परंतु घट्टाधि ज्ञान का अनुमान जन्य मिल गया ना अनुमान जन्य अनुमिति ज्ञान हो गए हो गया ना फिर वो अनुमान का आकार क्या है वो अनुमान का यो आकार है क्या अयम घट विशेषता संबंधे न ज्ञानवान समवायेन न ज्ञात ज्ञात क्या है ज्ञातवत्वात यत्र यत्र समवायेन न ज्ञातता तत्र तत्र विशेषता संबंधे न ज्ञान यह अनुमान है पक्ष कौन है अयम घट ये पक्ष है साध्य विषेता संबंध है न ज्ञान ज्ञान की सिद्धि करनी है घट में क्या है विषयता संबंध से ज्ञान है इसकी सिद्धि करनी है तो बोलेंगे क्यों घट में विषेता संबंध से ज्ञान है इसलिए कि समवायेन ज्ञातता बतवा समवाय संबंध से ज्ञातता वाला है कौन घट घट फिर व्याप्ति यत्र यत्र समवायेन ज्ञातता जा जा पर समवाय संबंध से क्या है ज्ञातता है तत्र तत्र वाह वाह पर विषयता संबंध है से न्यान रहता है या स्थान में पूर्ववर्ती घट पक्ष है अयम घट है क्या है विषयता संबंध से ये क्या है साध्य फिर आगे हेतु तो स्पष्ट है अन्य ग्रंथन में प्रकारांतर से अनुमान क्या है अनुमान दिया ना ऐसा न लिखकर थोड़ा अलग ढंग से लिखा है नहीं अन्य ग्रंथ में प्रकारांतर से अनुमान लिखा है कठिन है, इसलिए हमने यहां पर लिखा और भट्ट के मत में अनुमान से ज्ञान है, ज्ञान जाना जाता किससे? अनुमान से इंद्रियों से, इंद्रियो से नहीं।, नहीं मन से भी नहीं और भट्ट के मत में अनुमान से ज्ञान जानी है यह सुगम रीति दिखाई इस रीति से ज्ञान ग्राहक सामग्री भट्ट के मत में अनुमान ज्ञान को ग्रहण करने वाली सामग्री भट्ट के मत में कौन है अनुमान, अनुमान। लग गया जी चलिए अब आगे क्या है अबे आगे 77 नंबर का शीर्षक है ना आ? क्या है वो न्याय श्रीमत का निष्कर्ष बहुत बड़ा है